बहुत बड़े डॉक्टर हैं इंदौर के, और ये आप लोगों के लिए फ्री में मास्क और दवाई दे रहे हैं। ये आपको कोरोना से बचाएगी, ठीक है ना। नियमित रूप से दवाई खाना है 15 दिन। देखो 15 दिन से 20-25 दिन अपने लिए बड़ा महत्वपूर्ण है, क्योंकि अपने को बीमारी को बढ़ने से रोकना है। तो उसके लिए हम लोग प्रयास कर रहे हैं, दूसरों को भी आपको बताना है। समझ रहे हो बात? आज हम लोगों ने खजराना जो पुलिस थाना है उसके सौजन्य से, उसके थाना प्रभारी माननीय वर्मा जी के हेल्प से खजराना चौराहे पर होम्योपैथिक दवाई और मास्क का वितरण किया। जैसा कि हम देख रहे हैं कोरोना की जो तीसरी लहर है उसका संक्रमण जो है बहुत तेज़ी के साथ फैल रहा है। तो मैं लोगों से ये निवेदन भी करना चाहता हूँ कि आगे आने वाले हमारे जो 15-20 दिन या 25 दिन है वो बहुत महत्वपूर्ण है, तो लोगों में संक्रमण नहीं बढ़े उसके लिए हम लोगों ने मास्क वितरित किया और लोगों को ये समझाइश दिया कि खुद भी मास्क लगाएं और दूसरों को भी प्रेरित करें। इसके साथ ही हमने आयुष मंत्रालय द्वारा जो होम्योपैथिक दवाई के लिए गाइडलाइन जारी की गई है उसके आधार पर होम्योपैथिक दवाइयाँ भी डिस्ट्रीब्यूट किया। अगर लोग होम्योपैथिक दवाइयों का सेवन करेंगे तो उनको सर्दी जुकाम बुखार जैसी समस्याएं ही नहीं होगी। तो मुझे आशा ही नहीं पूर्ण विश्वास है कि हम तीसरी लहर को काफ़ी कंट्रोल कर सकेंगे। हमारे साथ हैं वर्मा जी जो थाना प्रभारी हैं पुलिस थाना खजराना के। आपका बहुत सोशल कार्य इस तरह का होता रहता है। आपने हमको आग्रह किया कि यहाँ पर जो लोग हैं उनमें अवेयरनेस फैलाने के लिए हमको होम्योपैथिक दवाई और मास्क वितरित करना चाहिए। उसके लिए मैं वर्मा जी का आभारी हूँ। मैं चाहूँगा कि वर्मा जी भी अपनी तरफ से कुछ लोगों को मैसेज दें। द्विवेदी साहब द्वारा खजराना चौराहे पर आज थाना खजराना के स्टाफ के साथ में लोगों को निःशुल्क जो है होम्योपैथी की दवाई जो कोरोना से बचाव करेगी और मास्क का वितरण किया गया। ये तीसरी लहर में बचाव में बहुत कारगर है और हम सबको यही संदेश देना चाहते हैं कि लोग सुरक्षित रहें, सतर्क रहें और अधिक से अधिक जो है घरों में रहें। उसके अलावा इस दवा का नियमित सेवन करें जो कि बहुत अच्छी दवाई है और होम्योपैथिक क्षेत्र में डॉक्टर द्विवेदी साहब का बहुत जाना पहचाना नाम है। उनके द्वारा ये जन सेवा में एक बहुत अच्छा कदम उठाया गया है। हम सब इसकी बहुत सराहना करते हैं और सब
इनके बताए हुए निर्देशों का पालन करेंगे तो निश्चित तौर से कोरोना से बचेंगे। थैंक यू सर। हम लोगों ने एक बुकलेट भी लोगों को प्रदान किया जिसमें कोरोना से बचाव के तरीके लिखे गए हैं। मुझे आशा ही नहीं पूर्ण विश्वास है कि इस मैगजीन को पढ़कर भी लोगों को काफ़ी लाभ मिलेगा।